بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا صدق الله العظيم میرے بزرگ عزیز اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو یہاں جمع کیا ہے اپنے ذکر کے لیے تمام لوگ آج یہاں پہ حضرت مجدد الفسانی علیہ الرحمہ کے اثال ثواب کے لیے جمع ہوئے ہیں حضرت مجدد الفسانی علیہ الرحمہ کی شخصیت بہت اعلیٰ ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت نوازا روحانی طور پہ تو اللہ نے ان کو بہت ہی نوازا اور دنیا میں بھی اللہ نے ان کو سرخرو فرمایا اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے مکتوبات امام ربانی بھی ہمارے سامنے ہیں اور ہم ان کی کا مطالعہ کریں تو اس سے بہت ہدایت ہمیں ملتی ہے اور حضرت سید زبار حسین شاہ صاحب علیہ الرحمہ نے بھی اس پہ بڑا کام کیا اور ان کے مکتوبات کا ترجمہ کیا ایک ایک مکتوبات پڑھتے رہیں اور اس پر عمل کرتے رہیں بہت سارے مسائل آپ کے اس سے حل ہو جاتے ہیں قرآن پاک پابندی سے پڑھیں روزانہ ایک سپارہ کوشش کریں کہ ترجمے کے ساتھ بھی کوشش کریں اور ویسے بھی پڑھیں کیونکہ قرآن پاک روزانہ پڑھنے سے بڑی برکات حاصل ہوتی ہے حضرت صاحب بھی فرماتے تھے کہ ایک رکوع پڑھ لیں اگر وہ بھی نہیں پڑھے تو کچھ آیتیں ہی پڑھ لیں لیکن پڑھ کے اپنے گھر سے نکلیں اور ایک رکوع کوشش کر کے دن بھر میں ترجمے کے ساتھ بھی پڑھ لیا کریں تاکہ ہمیں یہ معلوم ہو کہ اس میں لکھا کیا ہے عربی میں تو ہمیں پتہ نہیں چلتا لیکن جب تک ہم اردو نہ پڑھیں گے تو پھر ہمیں معلومات ملے گی پھر ہم اس پر عمل کریں اور ایک ایک رکوع پڑھتے جائیں اس پر عمل کرتے چلے جائیں ایک دن ہم سب پورے قرآن پر عمل کرنے والے بن جائیں میرے بزرگ اور عزیز و نماز کی پابندی سب لوگ کریں قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ نے کثرت سے فرمایا ہے کہ نماز کی ادائیگی کرو اور اپنے وقت پر کرو نماز کبھی نہ چھوڑیں نماز کا سوال سب سے پہلے آج جیسے سب لوگ اٹھے ہیں نماز کے لیے ہمارے ہاں تو اس نماز کا فجر کا تو اہتمام بہت کم ہوتا ہے لیکن یہ سب نقصان ہمارا اپنا ہی ہے دیکھیں عبادت کی ضرورت اللہ تعالیٰ کو نہیں ہے ضرورت ہماری ہے ہم اگر چھوڑ رہے ہیں تو نقصان اللہ کا نہیں ہو رہا میرا اور آپ کا ہو رہا ہے نماز کی پابندی پانچوں وقت کی کریں اور خاص طور سے فجر کی نماز ضرور پڑھیں صبح کا سونا رزق کو روکتا ہے اور روکتے ہم خود ہیں اور پھر کہتے ہیں بندش ہو گئی تو بندش اور سب چیزیں ہم خود کر رہے ہیں تو یہ نماز کا سوال سب سے پہلے تو نماز کی تیاری کی فکر کریں پیپر اللہ تعالیٰ نے آؤٹ کر دیا ہے ہمیں اس کی تیاری کرنی ہے کہ ہم کیسے اس کو سنبھالیں کیسے اس کو پر کریں تو یہ ساری چیزیں ہمیں کرنی ہیں ہم آئے اسی لیے ہیں کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ یا ایھا الناس اعبدوا اے لوگوں اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ یہ پرہیزگاری کیا ہے گناہوں سے بچنا ہے نماز کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر نماز تم کو بے حیائی سے برائی سے روکتی ہے تو ہم سب کو اپنے اعمال کی فکر کرنی ہے کہ ہم جو زندگی گزار رہے ہیں یہ صحیح گزار رہے ہیں غلط گزار رہے ہیں حلال کما رہے ہیں حرام کما رہے ہیں فکر ہونی چاہیے ساری زندگی اس کا سوال بھی ہے نا جیسے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن آدم کے قدم اپنی جگہ سے ہلنے نہیں پائیں گے جب تک اس سے پانچ چیزوں کے بارے میں سوال نہ ہو جائے پہلا سوال یہ ہوگا کہ عمر کن کاموں میں گزاری یعنی آپ کی جتنی اور ہماری عمر ہے یہ ہم نے کن کاموں میں گزاری پھر سوال ہوگا جوانی کن کاموں میں گزاری آپ جوان بھی ہیں اس میں سے ضعیف بھی ہیں سبھی لوگ سب قسم کے لوگ ہیں تو جس میں سے سب کا ایک جوانی کا پیریڈ گزرا ہے اور کسی کا گزر رہا ہے اور کسی کا گزرے گا تو اس کی فکر کرنی ہے کہ یہ جو ہمارا سلسلہ ہے جو ہماری زندگی ہے اس کی ہم نے کتنی قدر کی جوانی کی کیونکہ جوانی میں انسان کو ہر گناہ کی طاقت لیکن ایک خوف اس کے دل میں ہوتا ہے اس کا اللہ جس کی وجہ سے وہ ڈر خوف سے اپنی زندگی میں تبدیلی لاتا ہے اور کہتا ہے کہ ہاں کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ تو دیکھ رہا ہے
जब ये फिक्र होती है हर वक्त कि अल्लाह हमारे साथ है, जब इसको आप महसूस करेंगे कि अल्लाह मेरे साथ है, तो फिर आपको ये खौफ होगा और फिर आप गुनाहों से बचेंगे। तो ये खौफ अपने हर वक्त अपने साथ रखेंगे तो फ़ायदा ही फ़ायदा है, क्योंकि हर कोई जगह ऐसी नहीं हम गुनाह करें वो अल्लाह ना हो, कोई दुनिया में ऐसी जगह नहीं, छुप ही नहीं सकते। तो जब अल्लाह इतना हमारे करीब है, हमने उसको समझावा है ना कि वो तो बहुत आसमानों पर है, वो भी बहुत दूर है हमसे, ऐसा नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। इन्नल्लाह मअना, अल्लाह हमारे साथ है। वहुवा मअकुम अइनमा कुंतुम, वो तुम्हारे साथ ही होता है जहाँ कहीं तुम होते हो, जहाँ कहीं, अभी भी हमारे साथ है ना, यहाँ से जाएंगे साथ साथ चलता हुआ जाएगा हर वक्त। तो ये ख्याल हर वक्त मुस्तहज़र रखना है कि अल्लाह हमारे साथ है, तो फिर इंसान अल्लाह से डरेगा और अल्लाह का खौफ अपने दिल में रखेगा, तो फिर उसको गुनाहों से बचने की एक आदत हो जाएगी और फिर वो एक अल्लाह का वली बन जाएगा, अल्लाह का मुत्तकी परहेज़गार बन जाएगा। अल्लाह ताला कहता है ना, इस किताब से हम मुत्तकियों को हिदायत देते हैं। किस किताब से? कुरान पाक। ये जो किताब है कुरान पाक, इससे हम बहुत सारे लोगों को हिदायत देते हैं, परहेजगारों को। परहेजगारी यही है कि गुनाहों से बचना। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से ने हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा कि तकवा क्या है, तो उन्होंने फरमाया तकवा ये है, मिसाल दी कि जब तुम जंगल में चलते हो तो जंगल में खारदार झाड़ भी होते हैं, कांटे भी होते हैं, तो क्या तुम उसमें जब कैसे चलते हो? कहने लगे अपने कपड़ों को, अपने जिस्म को बचा के चलते हैं। तो ऐसे जब तुम दुनिया में चलोगे तो तुम्हारे दाएं बाएं आगे पीछे बुराइयां आएंगी, अब उनसे बच के निकलना है, यह है तकवा। तो इस तकवे वाली अल्लाह कहता है इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, अल्लाह मोहब्बत करता है तकवा रखने वालों से। जो शख्स इस तकवा इख्तियार करता है अल्लाह उससे बड़ी मोहब्बत, फिर अल्लाह कहता है इन्नल्लाह युहिब्बुत तवाबीन व युहिब्बुल मुतताहिरीन, बेशक अल्लाह तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है, अल्लाह पाक साफ रहने वालों से मोहब्बत करता है, अल्लाह सब्र करने वालों से मोहब्बत करता है, वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत। तो ये अल्लाह तो हमसे बहुत मोहब्बत करता है, माँ से भी 70 दर्जे ज़्यादा वो हमसे मोहब्बत करता है, लेकिन हम उससे मोहब्बत नहीं कर रहे। लेकिन सुबह में उठना है फजर में, हम ना उठ कर किसको राज़ी कर रहे हैं? शैतान को। हम दुनिया में आए किसको राज़ी करने? अल्लाह को। और राज़ी किसको कर दिया सुबह? शैतान को। शैतान तो बड़ा खुश है आज, जो नहीं उठे लोग उनसे बड़ा खुश है, कमाल हो गया आज, मैं जीत गया। तो हम सब शैतान को उसको रंदा दरगाह करें और उसकी पिटाई करें। शैतान के अपना नफ्स है ना, ये तो मार नहीं रहे, हम उसको पिटाई नहीं कर रहे। सबसे बड़ा जिहाद किससे करना है? जिहाद बिन नफ्स, नफ्स से जिहाद जो है ये सबसे बड़ा जिहाद। क्योंकि किसी ने फरमाया ना बुजुर्गों ने कि जन्नत 2 कदम पर है, जन्नत 2 कदम पर है, 1 कदम नफ्स पे रखो, दूसरा जन्नत में रखो। तो ये पहला ही कदम जो है वो नफ्स पे जो रखना है वो नहीं रखा जाता। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया गिरा किस कदर तुम पे सुबह की बेदारी है, हमसे कब प्यार है हानीन तुम्हें प्यारे। तो हम सबको इसकी फिक्र करनी है, क्योंकि सबसे पहला ही सवाल नमाज का। तो नमाज की तैयारी, नमाज की फिक्र करें और उसकी तैयारी भी किया करें, अच्छे कपड़े पहना करें, अच्छा वुजू करें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम पर 5 नमाजें फर्ज, उनके लिए अच्छा वुजू करो, अच्छी नमाज पढ़ो, उसका रुकू भी पूरा करो और उसमें खुशू भी रखो, खुशू। और फरमाया कि जो शख्स ऐसा करेगा तो उसके लिए अल्लाह का वादा है कि उसको बख्श दे, और जो ऐसा ना करे तो अल्लाह जिसको चाहे उसको अजाब दे और जिसको चाहे उसकी मग़फ़िरत फरमाए। तो ये नमाज अपने वक्त पे पढ़ना है, 5 नमाजें फ़र्ज हैं, कोई एक नहीं छोड़ सकते। आप कहें मैं बाद में पढ़ लूँगा, मुझे ऑफिस के लिए जब उठूँगा उस वक्त पढ़ लूँगा, अपनी मर्ज़ी से नहीं, जो टाइम अल्लाह ताला का है उसी टाइम पे पढ़, उसी वक्त पे पढ़। लेकिन हम अपनी मर्ज़ी के साथ चलते हैं, ये शैतान को राज़ी करना, ये अल्लाह को राज़ी करना नहीं, ये आपका नफ्स है जो आपको कह रहा है कि अभी बाद में पढ़ लें। तो
नमाज की पाबंदी सब लोग करें, बच्चे बड़े अभी से उठाएं। हमारे यहाँ क्या है, बच्चों को इसलिए नहीं उठाते कि बच्चों को स्कूल जाना है, स्कूल के लिए हम उठा देते हैं, नमाज के लिए नहीं उठाते। क्यों? इसलिए कि वो फिर उसको पूरा दिन सोने को नहीं मिलेगा, रात को भी देर से सोया है तो इसको सोने ही दो, जब उसका स्कूल का टाइम होगा उसी वक्त उठा देंगे। ये सबकी सोच है भाई, नमाज के लिए उठ गए फिर उठ गए, सोना नहीं। जैसे आज उठे ना फजर में, अभी सोए नहीं है, वरना सो जाते, घर में होते ना इशराक पढ़ते ना कुरान पढ़ते, बस फजर पढ़ ली, बड़ा बड़ा काम किया फजर पढ़ी सो गए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तरीका था, फजर के बाद फिर जिक्र अस्कार करना और इशराक पढ़ना, इसका सवाब कितना ज़्यादा है, इसका सवाब इतना है। फरमाया हुजूर ने कि जिसने फजर की नमाज़ पढ़ी, जिक्र व अस्कार किया और अपनी जगह पे बैठे बैठे जिक्र अस्कार करता रहा और दो रकात नफिल पढ़ ली, जिसे कहते हैं ना इशराक, तो ये जिसने दो रकात पढ़ी तो उसको एक हज और एक उम्रा मकबूल का सवाब। अब आपके मेरे पास पैसे नहीं है, मैं हज नहीं कर सकता, हज कितना आसान हो गया, वो भी मकबूल, वहाँ जाने का तो पता नहीं वहाँ कोई झगड़ा फसाद हो जाए, झगड़े हज में हो ही जाता है, झगड़ा आपस में लड़ते भी, अल्लाह ताला भी कहते हैं वला जदाल फिल हज, हज में झगड़ा ना करो, फसाद नहीं करो, तो वहाँ कुछ ना कुछ हो ही जाता है। जब एक दो लोग साथ होते हैं तो कोई किसी की बात बुरी लग गई, किसी का मिजाज गर्म, किसी का ठंडा, बस इस तरीके से कुछ ना कुछ खराबियाँ हो जाती। तो हुजूर ने फरमाया ना कि बस एक हज और एक उम्रे का सवाब। फिर वालदैन, जिसकी हयात है वालदैन को देखें, वालदा की ज़ियारत करें मोहब्बत के साथ, गुस्से के साथ नहीं। आजकल तो गुस्सा बहुत है, चाहे अम्मी हो अब्बू हो, सब पे गुस्सा चल रहा है, बच्चे बड़े हो गए कहते हैं हम अब्बू हैं, और आजकल तो मोहब्बत भी मोबाइल से है, माँ बाप से मोहब्बत नहीं है। अगर आप मोबाइल छीन लें बच्चों से तो वो कहते हैं बस फिर हमारी आपकी कुट्टी हो गई, नाराज़गी हो गई, मोबाइल दे दें तो सब दोस्ती दोस्ती है, तो मोबाइल जो है ना शैतान है। वालदा की ज़्यारत, हुजूर ने फरमाया कि जिसने अपनी वालदा की ज़्यारत की मोहब्बत की निगाह से तो उसको एक मकबूल हज के बराबर सवाब। तो एक साहबी ने कहा हुजूर अगर मैं दिन में 100 मरतबा अपनी वालदा की ज़्यारत करूँ तो मुझे 100 हज का सवाब मिलेगा। हुजूर ने फरमाया हाँ 100 हज के सवाब मिलेगा, अल्लाह ताला तुम्हारी तरह कंजूस थोड़ी है, अल्लाह तो बहुत सफ़ी है। सखी जो करीब मिन अल्लाह, सखी जो जितने अल्लाह तो है ही, हम भी अगर सखी हैं तो फरमाया सखी जो है अल्लाह से करीब है। सखी सखावत जो है नाजायज़ जगह पे ना हो, जायज़ जगह पे सखावत करें तो ये अल्लाह से का कुर्ब हासिल होता है। वलबखील बईद मिन अल्लाह, और बखील कंजूस जो है वो अल्लाह से दूर है। कंजूसी नहीं करनी है, कंजूसी ये भी मना है, एहतदाल, हर जगह एहतदाल वाली ज़िंदगी चाहिए। बहुत ज़्यादा हर चीज़ में हम बहुत बढ़ जाते हैं, जैसे शौक़ हो गया तहज्जुद पढ़ने का, फिर जोश आ गया इशराक भी पढ़ूँ, चाश भी पढ़ूँ, तहियतुल वुज़ू भी पढ़ूँ, तहियतुल मस्जिद भी पढ़ूँ। अच्छा वो कभी कभी ऐसा भी होता है कि कभी फंस जाता है इंसान दुनियावी चक्करों में, कभी इम्तहान होते हैं बच्चों के, कभी ऑफिस की कोई परेशानी आ गई, तो सारी चीज़ें ऐसी शुरू हो जाती हैं, लगता है कि बहुत पुराना यह नमाजी है, बड़ा तहज्जुद गुजार है, बड़ा इशराक चाश और हवाबीन सारी चीज़ें पढ़ते, और जहाँ उसका मसला हल हुआ दूसरे दिन उससे उसकी फजर भी गायब, फजर भी तहज्जुद तो चलो उसने शुरू की थी और वो भी तो गई, फजर तो और पहले चली। तो ये जोश नहीं चाहिए, एतदाल हर चीज़ में। वो जो हुजूर ने फरमाया अमल थोड़ा करो लेकिन मुस्तकिल करो, जोश में आ गए तो दुरूद शरीफ पढ़े जा रहे हजारों लाखों पढ़ दिया, और जोश ख़त्म हुआ तो एक तस्बीह भी नहीं हो रही। तो हर चीज़ को कर लो, रोज़ाना मामूल बनाए ना, उसको मामूल को रोज़ाना करें। अच्छा दिन के मामूलात रह गए, रात के रह गए तो दिन में पूरे कर लिए, दिन के रह गए रात में, रात के रह गए दिन में, ये तो एक कोई मसला नहीं है। बहुत सारे लोग मसरूफियत हो जाती है, कोई नहीं कर सका कोई अमल दिन में तो वो रात तक कर ले, दिन भर उसके पास है। लोगों ने इतनी सख्ती कर ली है, नहीं ये वजीफ़ा तो बस इशा के बाद ही पढ़ना है, इसके बाद नहीं पढ़ सकता है, ये तावीज़ जो है वो दाएं बाजू पे बांधना है, गले में नहीं डाल सकते,
इतनी सख्ती कर दी है। कोई सख्ती नहीं है, आराम से अपना जितना पाओ, जितना जितना चाहे पढ़े, है ना। अब रात को शब कदर में जाग रहे हैं, जागा नहीं जा रहा, लेकिन बैठे हैं पूरी रात जागना है, आंखें बंद हो रही हैं। अब चाय बना दो, अब पानी डाल के आओ चेहरे पे। तो हजरत साहब क्या कहते थे, बेटा दो रकात भी पढ़ लेना, लेकिन दिल से पढ़ लें, खुशू और खुशू के साथ। ये भी काफी, थोड़ा थोड़ा अमल कर लें। लोग क्या, अब पूरी रात जागना है, परेशान हो रहे हैं, बड़ा मुश्किल काम। हाँ शैतानी काम होगा, पिकनिक पे जाना है, पूरी रात वहाँ पे रहना है, खेल कूद करना है, सब जाग लेंगे। या नमाज पढ़ने आप बैठ जाएँ, जिक्र करने बैठें, नींद आनी शुरू हो जाएगी, सुस्ती आएगी। थोड़ा सा शुरू करता हूँ, आंखें बंद होने लगती हैं। नमाज पढ़ना शुरू करूँ, नींद आनी शुरू हो जाती है। जिक्र करो, तस्बीहात पढ़ना शुरू करूँ, नींद आनी शुरू हो जाती है। ये शैतान है। ला हौल पढ़ें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ के शैतान को जेर करना है। हाँ, उसको, उससे लड़ाई करनी है, बस उसको मात करना है, अल्लाह को खुश करना। कितना अल्लाह खुश होता होगा उसको। तो अल्लाह को राज़ी करने के लिए हम इस दुनिया में आए हैं। कर रहे किसको राज़ी हैं? शैतान। आज से सब लोग अपने मामूलात में दुरुस्तगी लाएं, नमाज पाबंदी से पढ़ें, ये सुस्ती ना करें। ये थोड़ा वक्त है इंसान के पास, थोड़ा वक्त है, बहुत ज़्यादा नहीं है हमारे पास। अब देख लें, हम पीछे, हम आज 40 और 50 साल, 30 साल इतनी ज़िंदगी गुजार चुके हैं। कोई 60 साल का हो रहा है, कोई 70 का हो रहा है, कितनी ज़िंदगी हमने गुजार ली, क्या किया? पीछे देखें तो हम कहते हैं सब जाए, कुछ भी नहीं। तो ये सारी चीज़ों को दुरुस्त करना है, नमाज पूरी दुरुस्त करने, जो कज़ाए उम्री सारी पढ़ें, वो जो रह गई हैं आगे तो पढ़ रहे हैं रोज़ की, पीछे की भी फिक्र करें। ये सारी नमाज़ों का हिसाब देना है, वरना वसीयत करनी पड़ती है, इतनी नमाज़ें रह गई हैं, इसके पैसे दे देना, फला कर देना, इतने रोज़े रह गए हैं, मैंने हज नहीं किया, इन सारी चीज़ों की वसीयत करनी। ये सारी चीज़ें हमें दुरुस्त करनी है, यहाँ से सारी हिसाब किताब मेंटेन करके जाना है। कोई कमी कोताही थोड़ी बहुत अल्लाह ख़ुद माफ़ कर देगा। कबीरा गुनाह जो है हमने किए हैं, अल्लाह ताला उसी पकड़ करेगा, सगीरा अल्लाह माफ़ कर देगा। कबीरा गुनाहों से बचना चाहिए। कबीरा क्या है? शिर्क करना है ना, वालदेन की नाफरमानी करना है, ये बहुत ज़्यादा है। नाफरमानी ना करें वालदेन की, और बिलवालिदैन एहसाना, वालदेन के साथ नेक सलूक करो, वालदेन के साथ भलाई करो, उनका ख्याल रखो। तो ये सारी चीज़ें हमें करनी है। हम मुसलमान हैं, काफिर लोग हैं, गैर मुस्लिम हैं, उनके लिए कोई अजर नहीं है, उनको सारा अजर दुनिया ही में मिल जाना है। ये सारा अजर हमें ही मिलना है, जन्नत में हमें ही जाना है मुसलमानों को। लेकिन अगर कहीं गलती कोताहियाँ हुई हैं तो उनकी माफ़ी मांग लें, अल्लाह माफ़ करने वाला है। अल्लाह ताला माफ़ी को पसंद करता है। जब बंदा माफ़ी मांगता है अल्लाह उससे खुश होता है, अल्लाह उससे मोहब्बत करता है। गुनाहों की माफ़ी मांग लें, अल्लाह ताला माफ़ कर देते हैं। वालदेन माफ़ नहीं करते हैं, नाराज़ हो जाते हैं तो फिर नाराज़, लेकिन अल्लाह, आप इतने सारे गुनाह लेकर आ जाएँ, अल्लाह माफ़ कर देते हैं। इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीअ, अल्लाह बहुत सारे गुनाहों को बख्श देते हैं। कितने सारे गुनाह हम लेकर आए, अल्लाह ताला के पास आके गिड़गिड़ा के रो रो के दुआ करें, सच्ची तौबा, तौबतन नसूहा, अल्लाह ताला सारे गुनाहों को एक लम्हे में ख़त्म कर देता है। कितनी मेहनत से गुनाह किए हैं कि अल्लाह कहता है कि मैं उन गुनाहों को भी, फ़ौलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, मैं उन गुनाहों को भी नेकियों में तब्दील कर देता हूँ। ऐसा अल्लाह, इतनी मोहब्बत करने वाला, हम उससे दूर होते जा रहे हैं, दुनिया को करीब कर लिए। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनिया की ज़िंदगी तो धोखा है। दुनिया दुनिया मज़रातुल आखरत, दुनिया आखरत की खेती है। इसमें क्या बोना है, अच्छा बोना है, ख़राब बोना है, ये बोना हमारा काम। अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी। ये खाकी अपनी फितरत पे, ना नूरी है ना नारी। अब बोना क्या है, अच्छा है या बुरा, यह हमारा काम। मालूमात सबको है लेकिन अमल नहीं। मालूम है कि नमाज पढ़नी है, पढ़ नहीं रहे। मैं पढ़ता था, बहुत सारे लोग कहते हैं मैं नमाज़ पढ़ते हो, कह रहे हाँ पढ़ता था, अब छोड़ दिया। क्यों? बस सुस्ती हो गई, शैतान हावी हो गया, किसी और काम में लग गए। अब रात को सोते कब है, 3-3 बजे, 4-4 बजे सोते हैं, मोबाइल चलता रहता है, ड्रामे चल रहे हैं, फिल्में चल रही हैं, फिर सो गए।
3 बजे 4 बजे सोते हैं और फिर सुबह अपनी फजर भी ज़ाय हो जाती है। मोबाइल और सारी चीज़ों को छोड़कर अच्छे काम करें जिसके लिए अल्लाह ने भेजा है। मोबाइल थोड़ी काम आएगा आखिरत में, क्या चीज़ काम आएगी? ईमान और आमल सालेह। ईमान तो है लेकिन अमल नहीं। हम मुसलमान तो हैं, मोमिन नहीं बन रहे। मुसलमान कौन है? जो अल्लाह को मानता है। और मोमिन कौन है? जो अल्लाह की मानता है। हम अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की नहीं मानते। अल्लाह की मानने ही के लिए अल्लाह ने हमें भेजा। इसको मानो, एक एक आयत पढ़ो, अमल करो, एक दिन पूरे कुरान पर अमल करने वाले बन जाए। कोई मुश्किल नहीं है। कुरान को बहुत से लोगों ने नहीं पढ़ा, उर्दू पढ़ रहे हैं, अंग्रेज़ी पढ़ रहे हैं, फारसी पढ़ रहे हैं, सिंधी पढ़ रहे हैं, पंजाबी पढ़ रहे हैं, हर एक ज़ुबान पढ़ रहे हैं, लेकिन कुरान नहीं पढ़ते, जिस पे सारी चीज़ें लगी हुई हैं, ज़बर ज़ेर पेश सब कुछ लगा हुआ है। सिर्फ एक हर्फ को दूसरे हर्फ से मिलाना है। और ये पता है कि हरूफ़ तहज्जी क्या है? मैं मिला मिला के पढ़ते जाए, ख़त्म कर लें। तो कुरान को पूरा तरतीब से पढ़ा करें रोज़ाना। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो सूरह यासीन पढ़ना है, कुछ लोगों ने मामूल बनाया सूरह मुज़म्मिल ही पढ़ना है, वो अलग बना लें, कोई बात नहीं बनाया है, लेकिन एक तरतीब वाला कुरान पाक ज़रूर पढ़ें। एक सिपारा कोशिश करके रोज़ाना पढ़ें और एक रुकू तर्जुमे के साथ। ये सारी कुरान पाक जितना कोई ज़्यादा पढ़ता है, हुज़ूर ने फरमाया कि ये आखिरत में तुम्हारे लिए बख्शिश के लिए सिफारिश करेगा। ये मुअज़्ज़िन अज़ान देते हैं, अज़ान जो होती है, जहाँ तक अज़ान की आवाज़ जाती है उतना हिस्सा मुअज़्ज़िन की मग़फ़िरत के लिए सिफारिश करेगा, बख्शिश के लिए। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु से किसी ने पूछा कि अगर आप खलीफा ना होते तो क्या होते? कहने लगे मैं मुअज़्ज़िन होता। इतना बड़ा दर्जा मुअज़्ज़िन का है, आपको बुला रहा है, वक्त पे जाके वो अज़ान दे रहा है, मेहनत कर रहा है, सुबह उठ रहा है। तो अल्लाह ने उसको ऐसे नहीं खाली जो है, उसके लिए सारी ज़मीन जहाँ तक उसके लिए आवाज़ जा रही है, सारा हिस्सा उसकी मग़फ़िरत के लिए सिफारिश करे। इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें हमें मिलती हैं। वक्त हुज़ूर ने फरमाया ना कि जिसने ईशा की नमाज जमात से पढ़ी तो उसको आधी रात की इबादत का सवाब मिलता है, और जिसने फजर भी जमात से पढ़ ली तो उसको पूरी रात की इबादत का सवाब मिलता है। और हमने कोई इबादत नहीं की, ईशा पढ़ी और फजर, रात को कोई जिक्र अस्कार नहीं किया, कोई तस्बीह नहीं पढ़ी, बस सो गए और सुबह उठ गए। कोई किसी की नमाज जनाजा में जाता है, नमाज जनाजा में शिरकत करता है, उसके साथ चलता है, वो कब्रिस्तान जाता है और फिर उसकी तदफीन में भी शिरकत करता है, तो उसको 3 किरात के बराबर सवाब मिलता है। हुज़ूर से किसी ने पूछा कि 1 किरात कितना होता है? तो फरमाया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, 1 किरात 1 उहद पहाड़ के बराबर। तो 3 किरात जिसने हासिल किए तो उसको 3 उहद पहाड़ के बराबर सवाब। तो ये सब चीज़ें हमें ही करनी। जिसने किसी मरीज़ की इयादत की सुबह, तो शाम तक उसके लिए 70,000 फरिश्ते मग़फ़िरत की दुआ करें। और जिसने शाम को किसी मरीज़ की इयादत की तो सुबह तक उसके लिए 70,000 फरिश्ते मग़फ़िरत की दुआ करें। देखिए अमल थोड़ा सा है, सवाब बेनता है, थोड़ी छोटी चीज़ें हैं लेकिन सवाब बेनता है। मरीज़ पड़ोसी भी हो सकता है, रिश्तेदार भी हो सकता है, कोई भी। ज़रूरी थोड़ी कि मलिर जाना पड़ेगा, लांडी जाना पड़ेगा, मरीज़ जब होगा वो उसको देखने जाएंगे। हमारे यहाँ हाल ये है कि मरीज़ जब तक घर में है तो वो मरीज़ ही नहीं है, उसको देखने नहीं जाते। हाँ, जिस दिन वो हॉस्पिटल में एडमिट होता है तो फिर हम देखने जाते हैं, नाम लिखना पड़ता है ना, रियाकारी भी करनी है, थोड़ी बहुत रियाकारी भी चाहिए कि समय हम आए हैं भाई, हॉस्पिटल हाज़िरी हो गई है। अरे मरीज़ को भी बड़ी फिक्र रहती है, फला नहीं आया मुझे देखने। आजकल मरीज़ को ही बड़ी फिक्र है यार, अपना मरीज़ तो वो मर्ज़ तो भूल जाता है, वो फिक्र होता है कि फ़लाँ साहब तो आए नहीं मुझे देखने। फिर उसका शिकायत भी होती है बाकायदा कि वो आप तो देखने भी नहीं आए। तो हमारे हाल ये है कि बस वो रियाकारी ज़्यादा है, जो सवाब के काम है उनको सवाब ही रहने दें। ये सारी चीज़ें हमें करनी है, सब चीज़ों को दुरुस्त हमें करना है, सही बेहतरी हमें ही लानी है, अच्छा इंसान अच्छा मोमिन बनना है, हर चीज़ की फ़िक्र करनी। तो फरमाया कि इब्ने आदम के कदम अपनी जगह से हिलने नहीं पाएंगे जब तक उससे 5 चीज़ों के बारे में सवाल ना हो जाए। पहला सवाल ये होगा कि उम्र किन कामों में गुजारी, दूसरा सवाल ये होगा कि
जवानी किन कामों में गुजारी, यानी जो पीरियड जवानी का है, जिसमें ताकत है, बुढ़ापा आने से पहले पहले जितनी भी ताकत है उसको कहाँ गुजारा, अच्छाई में बुराई में। तो ये सारे सवालात हैं। फिर अल्लाह ताला फिर पूछेंगे कि माल कहाँ से कमाया। माल कमा रहे हैं, हमारे पास कोई नौकरी कर रहा है, किसी की ज़राअत का काम है, किसी की नौकरी है, किसी की दुकान है, सब कमा रहे हैं। सब लोग जो है कहीं ना कहीं लगे हुए हैं। ये कमा जो रहे हैं ये हलाल है या हराम, ये पहले चेक। हलाल कमाया है और खर्च किया हराम में, तो ये सारे पैसे ज़ाय हो गए। हलाल इतनी मेहनत से कमाने के बाद हराम में डाल दिया, नुकसान ही नुकसान। क्या किया भाई, शराब पी ली, गुटखा खाया, मेनपुरी खा ली, सिगरेट पी ली, ये हराम। कोई जुआ खेल रहा है, तो हलाल कमा रहा है, सुबह जा रहा है अपनी ड्यूटी पे, शाम को आ रहा है हलाल कमा के, और रात को जाके वो जुए में से। फिर एक हराम कमा रहा है, अब उसकी तो क्या फिक्र है, वो तो है ही हराम, वो कहीं भी खर्च करे सवाब नहीं मिलने का उसको। हराम माल मस्जिद में भी लगाएगा तो कोई सवाब नहीं मिलेगा। हलाल माल मस्जिद में लगाओ, दीनी कामों में लगाएं, बीवी बच्चों पे खर्च करें, ये सवाब ही सवाब है। आजकल बीवी बच्चों पे खर्च करने पे कंजूसी है, एक एक पैसे का हिसाब लेते हैं। मैंने तुम्हें 2,000 रुपये दिए थे, वो कहाँ गए, अब उनका हिसाब दो। तुम जो लाखों रुपया खर्च कर रहे हो बाहर निकल के, उसका जो कोई हिसाब दो पहले। बीवी को 5,000, 2,000, 3,000 दे के वो पूछते हैं कहाँ खर्च कर दिए। तो ये सारे ही चीज़ों की नुकसान देखिए, बच्चों पे खर्च करना, बीवी पे खर्च करना, वालदेन पे खर्च करना, ये सदका है। जैसे आप सदका करते हैं ना कि सवाब मिलेगा, मस्जिद में दे दिया, ऐसे ये भी सदका है, इसका भी सवाब मिलता है। ये खर्च तो होते हैं, अब ज़कात देते तो खर्च नहीं होते। अब जिसके पास लाखों रुपया हो, करोड़ों, उसकी ज़कात भी तो बहुत सारी निकलती है, बहुत सारे पैसे ज़कात में जाते हैं, तो नहीं दो फिर ज़कात, वो तो देनी है, वो तो माल का मैल है। आपको ये भी नहीं दूँ, बच्चों पर भी खर्च नहीं करूँ, जमा करके रखूँ, इससे क्या होगा, खाया पिया खर्च हो गया, यही है ना, जो अपने खा लिया पहन लिया यही है, अपने ऊपर तो खर्च ही नहीं किया और खाया पिया कुछ नहीं, और वो भी कहाँ गया मरने के बाद, वो भी बच्चों में, उस पर क्या हो रहा है, झगड़ा और फसाद। एक मुफ्ती साहब कहने लगे, आजकल जो मसले मसाइल आते हैं ना हमारे पास, एक तलाक के और एक विरासत के, और कोई मसले नहीं है आजकल लोगों के, हर घर में यही मसले चल रहे हैं, विरासत तलाक खुला, इसी में सबको सुबह से शाम तक मुफ्ती साहब यही काम कर रहे हैं, फतवे देते रहो, तलाक हो गए, मोहब्बतें ख़त्म, पैसा है बस, बीवी को पैसा चाहिए बस, पैसा है तो वो साथ है, पैसा नहीं है तो बस मैं तो जा रही हूँ। ज़िंदगी सिर्फ पैसा नहीं है, दीनदारी है, दीनदारी से अल्लाह ताला उसके रिस्क में बरकत अता फरमा, अल्लाह ताला के क़ुर्ब हासिल करो। हम वहाँ गए इंडिया, तो हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी अल्लाह रहमा के मज़ार पे, तो वहाँ उनके मज़ार से पहले एक मस्जिद है, तो वहाँ एक शेर लिखा था अकबर इलाहाबादी का, खुदा से मांग जो कुछ मांगना है ए अकबर, यही वो दर है जहाँ आबरू नहीं जाती। वो अल्लाह से मांगे, ये नहीं कि लड़ाई झगड़ा कर लिया पैसे नहीं है, तो ये सारी चीज़ें अल्लाह से मांगने से पूरी हो जाती हैं। लेकिन मांगने का भी तरीक़ा हो, तौबा करें इंसान और अल्लाह से गिड़गिड़ाए, 2 रकात सलातो तौबा भी पढ़ ले, और उसके बाद अल्लाह से मांगे, ज़रूर मिलता है, अल्लाह गैब से मदद करता है, अल्लाह सब कुछ जानता है, मुझे मेरी सारी परेशानियाँ, सबकी परेशानियाँ अल्लाह को पता है। जो अल्लाह से नहीं मांगता अल्लाह उससे नाराज़ होता है, अल्लाह को मेरी और आपकी सब परेशानियाँ सब मालूम है, लेकिन उसको मेरा मांगना पसंद है। अल्लाह कहता है मुझसे मांगो मैं दूंगा, वो खुद कह रहे हैं, मैं भी नहीं कहता, आप भी किसी से नहीं कहते कि मांगो, हाँ हम तो कहते हैं आजकल कोई आई नहीं। तो सबसे पहले हम अपने मामलात को दुरुस्त करें, हलाल कमाएं और हलाल में खर्च करें, हराम तो किसी काम का ही नहीं, वो तो अपने ऊपर खर्च करते रहो, गुना ही गुना, और फिर जहाँ भी दोगे उसका कोई सवाब नहीं। बहुत सारे लोग बैंक में पैसा रखते हैं, सूद खाते हैं, ये भी नाजायज़, लेकिन कहते हैं हम क्या करें, बैंक में रखने से सूद ही सूद है, अल्लाह से जंग है, लेकिन खाते रहते हैं, ये नुकसान किसका हो रहा है, आपका हो रहा है।
अल्लाह का तो कोई नुकसान नहीं है ना, वो फिर भी दे रहे हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें हमारे लिए आखिरत के लिए ख़राबी का बाइस है। इनका सबका हमें गुनाह मिलेगा, इसकी सज़ा मिलेगी। वहाँ की तो फिक्र ही नहीं है लोगों को, दुनिया में सारी चीज़ें मिल जाए तो देखी जाएंगी आखिरत की, तो आखिरत ये सारी चीज़ों को दुरुस्त करना है, हलाल कमाना है, हराम में खर्च नहीं करना। और फिर आखिरी सवाल ये होगा कि अपने इल्म पर कितना अमल, और ये सारी जो ज़िंदगी गुजारी है जितना इल्म पढ़ा है छोटी सी उम्र से लेके और जितना पढ़ लिया, जो चीज़ें भी मालूम हुई क्या उन पर अमल किया, तो ये सारी चीज़ों के सवाल होंगे। इल्म पर अमल ज़रूरी है। इल्म पर अमल कब होता है? किसी की सोहबत में रहने से भी आ जाता है, अल्लाह वालों की सोहबत में रह के भी आता है। देखिए सहाबा जो है सोहबत से बन गए सहाबी, सोहबत हुजूर की मिली और सहाबी बन गए, जन्नती हो गए। तो सोहबत जो है, यक ज़माना सोहबत बाउलिया सत साल ताते बिर, यानी एक लम्हे की जो सोहबत है अल्लाह वालों की 100 साल की बिर इबादत से बेहतर है। तो अपने इन मामलात को सुबह से शाम तक के हमें दुरुस्त करना है, और एक एक अमल हमारा सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए। ये नहीं कि बस लापरवाही ज़िंदगी गुजार ली, जैसा चलना है चलता रहेगा, ऐसा नहीं है। अपनी सुबह से शाम तक की ज़िंदगी को शरीयत के मुताबिक, उठने से लेकर और रात सोने तक के जितने भी मामूलात हैं जो हम काम कर रहे हैं उन पे भी तवज्जो रखें, कोई काम एक भी खिलाफ़ शरीयत ना हो। जैसे कि हज़रत मुजद्दिद अल-फ़िसानी अलैहि रहमा एक मर्तबा सीधा पांव लेके बैतुलखला में दाखिल हो गए, अचानक ख्याल आया कि आज मैं खिलाफ शरीयत बैतुलखला में दाखिल हो गया। फिर वापस आए और फिर दोबारा उल्टा पांव लेके बायां पांव लेके दाखिल, दुआ पढ़ गए। ये अजीमत वाला जो मामला है हम इसको रुख्सत में तब्दील कर दिया। हम कहते हैं चलो ठीक है, अभी तो आ गए ना, आ गए, अब आइंदा कभी आएंगे दोबारा वाशरूम बैतुलखला तो फिर उल्टा पाँव लेके आ जाएंगे। ये हमारी सुस्ती है, ये रुख्सत वाला अमल है। अजीमत सख्ती कर लेना कि नहीं मैंने आज ये हो ही नहीं सकता कि मैं खिलाफ शरीयत चला जाऊँ। सर ढाक के जाओ, टोपी उतार के जाते हैं, एक तो टोपी पहनते नहीं हैं मर्द हजरात, टोपी पहनते नहीं। ख़वातीन अगर पहनती हैं चादर तो वो भी उतार के फेंक कर वाशरूम जाती हैं। ये तो शैतान वहाँ होता है ना, हर गंदी जगह पे शैतान का अमल दखल है। इसलिए दुआ भी पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबूसी वल खबाइस। तो आपके दरमियान जो है, आपके उसके दरमियान में शैतान आ जाता है, वो उसकी वजह से रुक जाता है। ये पढ़ने से वो दीवार आ जाती है शैतान की और आपकी। ये सारी गंदगी जगहों पे शैतानों का असरार अमल दखल होता है, इसलिए इन दुआओं को पढ़ के अपनी हिफाजत कर। फिर वापस आने के बाद भी सीधा पांव लेके बाहर निकलना है और दुआ पढ़नी है। क्या दुआ है? उफरानक अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्निल अज़ा वआफ़ानी। सुबह से शाम तक अब हम कितने काम कर रहे हैं, इनमें सारे काम को गौर करना है कि इसमें कोई काम खिलाफ शरीयत ना हो। देखें अल्लाह ताला फरमाता है मैं युतीउ रसूल फ़कद अतअल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह ही की इताअत की। अल्लाह की इताअत तो है ही अल्लाह की इताअत, रसूल की इताअत भी अल्लाह ही की इताअत है। यानी जितने काम शरीयत के मुताबिक आप करते जाएंगे ये भी अल्लाह ही की इताअत। अल्लाह ताला ने फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से कह दें अगर तुम सब वो और आज भी अगर तुम सब अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, सहाबी थे आज हम हैं, तुम सब अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो तो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करो, मैं तुमको अपना महबूब बना और तुम्हारे गुनाहों को बख्श दूंगा। अल्लाह तो बख्शने वाला है, रहम करने वाला। अल्लाह से मोहब्बत तो करो, कितना मज़ा आएगा आपको। आप जो मसला हो फौरन परेशानी आए अल्लाह से आँखें बंद करके बस गुम हो जाओ, अल्लाह मेरे सामने है बस, फिर मांगो उससे। ये सारी चीज़ें हम सब दुरुस्त कर सकते हैं, अपनी ज़िंदगी को दुरुस्त कर सकते हैं। हम करना नहीं चाहते, सुस्ती बस कमाने की फिक्र, सुबह उठो बस कमाओ भागो, सारे काम शरीयत के मुताबिक करते हुए चले जाओ। कोई मुश्किल थोड़ी, कोई शरीयत को अलग से कोई चीज़ थोड़ी इतनी कि वो आपको कोई मेहनत करनी है उसके लिए जाना पड़ेगा, नहीं नहीं, सब घर बैठे हो रहे हैं सारे काम। कपड़े पहनने, कपड़े उतारने, तब कैसे पहनने और कैसे उतारने, मिसवाक कैसे करनी है, कितनी बड़ी हो कितनी चौड़ी हो, कैसे रखना है कैसे करना है,
सारे काम हमें कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। वो आप कूद ब्रुज कर रहे हैं ना, अब ये कर लें। अब तो अमेरिका वाले भी मिसवाक पर आ गए और हम जो है वो टूथपेस्ट टूथब्रश, क्योंकि अमेरिका करता है यूरोप करता है इसलिए हम उसकी पैरवी करते हैं। हमारा बिल्कुल खोपड़ी अलग है, हम उनकी बात को पहले करते हैं, हुजूर की बात को बाद में करते हैं। जब वो करते हैं तो फिर हम करते हैं, जब हुजूर कहते हैं तो हम नहीं करते, जब वो करेंगे तो फिर हम करेंगे। अब वो ऑर्गेनिक लाएंगे मिसवाक तो हम भी करेंगे। अब मिसवाक, मिसवाक का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है कि मरते वक्त उसको कलमा नसीब होगा, और वो नमाज जो मिसवाक करके पढ़ी जाए 27 दर्जे ज़्यादा फजीलत रखती है, इससे भी महरूम हो जाते हैं। टूथपेस्ट टूथब्रश भी चलो कर लो, लेकिन मिसवाक भी कर लो। तो उससे क्या हो रहा है, दांत खोखले हो रहे हैं, नुकसान हो रहे हैं दांत के, और दांत का इलाज सबसे महंगा। अमेरिका वाले यूरोप वाले यहाँ के इलाज कराते हैं, इतना महंगा इलाज है। तो मिसवाक करें, दांत भी मजबूत, और साइंस कहती है कि इससे आपका हाजमा बहुत अच्छा होगा, मुफीद है हाजमे के लिए। ये खाने के बाद जो हम उंगलियाँ से खाते हैं, तीन उंगलियों से खाना, हुजूर तो तीन से खाते थे, हम पांच से खाते हैं। ज़्यादा खाना है, जल्दी जल्दी खाना है, ये पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो हम उसको हुजूर इस उंगलियों को चाटते थे, पहले ये बड़ी वाली, फिर शहादत की, फिर अंगूठा। अब साइंस कहती है इस तरह से जो चाटेगा तो इससे एक लुबाब निकलता है जो आपके हाजमे के लिए मुफीद। अब हम खाना खाने के लिए चौकड़ी मार के बैठ जाए तो ये नुकसानदेह। हुजूर पाँव को खड़ा करते थे, सीधे पाँव को, और ये उल्टा पाँव को, इससे जिस तशाउद में बैठते हैं ऐसी बैठ जाए और सीधा पाँव खड़ा कर लें। अब साइंस कहती है इसके इस तरह बैठ कर खाने से अपेंडिक्स नहीं होता, इस तरह बैठ कर खाने से अपेंडिक्स नहीं होता, जो आँत बढ़ जाती है और फिर चीखना चिल्लाना होता है, परेशानी होती है, तकलीफ होती है, उससे बच जाते हैं। फिर सोने का तरीका, खाने का तरीका, पीने का तरीका सारे बता दिए। अमल ही करना है ना भाई, पानी तो पीना ही है, खड़े होकर पियो, बैठ के पियो, पानी पीना है। खाना खड़े होकर खाओ, बैठ कर खाओ, खाना ही खाना है तो बैठ के खा लो। खड़े होकर खाना है शादियों में, महफिलों में, सब खड़े होकर खाना खाना है। और किसी को बैठ जाओ, नहीं नहीं मैं ठीक हूँ, खड़े होकर सही, वो समझते हैं बड़ी फ़ख्र की बात है खड़े होकर खाना। फिर कोल्ड ड्रिंक पीते हैं तो आखिर में थोड़ी सी छोड़ देते हैं, फैशन है ये, फैशन है, थोड़ी सी छोड़ देना आखिर में, बड़े आदमी है और पैसा है हमारे पास। रोटी सालन कितना ज़ाया करते हैं खाने का, खाना निकाल लिया बहुत सारा, अब खाया नहीं जा रहा, अब फेंक के आ गए। जो प्लेट में आपके आ गया वो आपका है, वो आपको ख़त्म करना है, उसका हिसाब किताब होगा। दुनिया कितने ज़ाय करती रहे, हर आदमी का के ज़िम्मेदार आप नहीं है। हर आदमी को अपनी प्लेट की फ़िक्र करनी, ज़ाय नहीं करो, एक एक ज़र्रे की फ़िक्र करो। हज़रत साहब कैसे एक एक प्लेट, हज़रत साहब की प्लेट जो होती थी, हम सोचते थे इसको धोना भी है कि नहीं धोना, इतनी साफ़ होती, कोई चीज़ गिर जाती थी उठा के खाते, पता नहीं खाने की बरकत इसी लुकमे में हो जो गिर गया, खाने में है बरकत, वही खाने की बरकत उसी लुकमे में थी जो गिर गया उसको फेंक दिया। तो सारी चीज़ें गिर गया ना, साफ़ करके खाओ, जो उसमें गंदगी लग गई नीचे की वो लग गई, वो सफाई की खा ली। जैसे अनार है, अनार पूरा खाना चाहिए, क्योंकि हर अनार में एक दाना जन्नत का होता है, इसलिए अनार पूरा खाओ, उसको फेंको नहीं, गिर जाता है, खाते खाते दाने गिरते रहते हैं, तो उसको उठा के खा लें। तो ये सारी चीज़ें मालूम है लेकिन कर नहीं रहे। चप्पल कैसे पहननी है, उतारनी कैसे, मोज़े कैसे पहनने, कैसे उतारने, कपड़े कैसे पहनने, कैसे उतारने, घर में कैसे दाखिल होना है, कौन सी दुआ पढ़नी है। देखिए ये कब आता है, देखिए दरस निज़ामी लोग करते हैं, 8-8, 10-10 साल पढ़ के आते हैं, पढ़ लिया अमल नहीं है। मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, इल्म हासिल करने के बाद जब तक किसी बाअमल की सोहबत में नहीं रहोगे अमल नहीं आएगा। यानी सोहबत बे इंतहा ज़रूरी है, अमल जब आएगा, वरना मैं 10 साल पढ़ लिया, 8 साल पढ़ लिया है, अमल कुछ नहीं है। मुझे पता है, जैसे मेरे बच्चों को और आपके बच्चों को भी पता है कि खाने से पहले दुआ पढ़नी है, लेकिन खाना खाते हैं तो भूल जाते हैं, पढ़ते हैं। अब ऐसे आप पूछें दुआ याद है, बिस्मिल्लाह ही वाला बरकतिल्ला, खाने से पहले की दुआ, सोने से पहले की दुआ, वैसे पूछें तो अभी सबको याद है, लेकिन खाना खाएंगे फिर भूल जाएंगे। खाने के बाद की दुआ वो भी नहीं भूल, खाना खाया और उड़ गए। हुज़ूर ने फरमाया खाना खाने के बाद घर में ये अमल हो, खाने के बाद कुल्ली हो और हाथ धोए जाएँ तो उस घर में बड़ी खैर कसीर होती है। खाना खाने के बाद कुल्ली करना, दांत को साफ करना, ये भी इसके सवाब कितना है, उसके घर में बड़ी खैर कसीर होती है। घर में दाखिल हो सलाम करो, चाहे घर में कोई हो ना हो,
सलाम अस्सलाम वालेकुम, क्यों? दूसरी मखलूकात का भी गुजर होता है, आना जाना रहता है, तो वो तो जवाब देंगी, घर में ना भी हो तो सवाब सबको सलाम करें, फिर कुलो अल्लाह भी पढ़ें 3 दफ़ा, इसकी बड़ी बरकत है। ये सब चीज़ों को करने में कोई मुश्किल नहीं, हमने मुश्किल समझ लिया। हुजूर ने क्या फरमाया, अद्दीन व युसर, दीन आसान है, तुमने उसको मुश्किल बना दिया, दीन तो कोई मुश्किल नहीं। क्या मोहब्बत सबसे पहले क्या है, हम सबको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खूब मोहब्बत करनी। बातें जो अर्ज़ की हैं, अल्लाह ताला मुझे भी आपको सबको जो लोग भी सुन रहे हैं सबको अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि ये ज़िंदगी हमें जो गुजारनी है इसको सही रास्ते पे चल के और सही तरीके से गुजारनी है। हमारे नमाज में कहते हैं इहदिनस्सिरातल्मुस्तकीम, अल्लाह हमको सीधे रास्ते की हिदायत अता फरमा, तो हर नमाज में हम कहते हैं, इसके लिए वाकई इसको दिल से कहें तो अल्लाह हमको हिदायत अता फरमाए। हिदायत लेने के लिए हम खुद तैयार नहीं, लेकिन नफ्स पे एक कदम नफ्स पे रखो दूसरा जन्नत, तो नफ्स पे हम कदम रख ही नहीं पा रहे, हर चीज़ नज़र आ जाती है, दुनिया नज़र आती है, फिर नुकसान हम उसमें गुम हो जाते हैं दुनिया के चक्करों में। तो ये सारी हिदायत जो है ना, हर नमाज पढ़ते ज़रूर हैं लेकिन इस पर अमल नहीं हो रहा, तो हमको हिदायत भी देने के लिए अल्लाह तैयार है, हम लेने के लिए तैयार हैं, हमें ले लेंगे तो फिर सब सारी चीज़ें सही हो जाएंगी, और वो सही हम करना ही नहीं चाह रहे। जब इंसान पुख्ता हो जाता है इस बात पे कि मुझे करनी ही है, फिर उसकी पुख्ता हो जाती है वो आदत। बहरहाल ये तकरीब अल्लाह ताला इस महफिल को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, सबका आना और जाना कबूल फरमाए, और सबको अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हम सबको अपना बना ले जैसा तू चाहता है, अल्लाह हमें वैसा बना। और इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है, ये जो मामूलात हैं यही करने हैं, तो अलग से कोई जंगल में जाके इबादत नहीं करनी है, फिर कहीं बाहर नहीं जाना है, सिर्फ घर में बैठे बैठे ही सारे अमल हो रहे हैं। हम थोड़ी थोड़ी देर में आपके पास वो सब चीज़ें हो रही होती है, पानी थोड़ी थोड़ी देर में हम पी रहे होते हैं, खाना सुबह दोपहर शाम खा रहे हैं, कपड़े सुबह पहन रहे हैं शाम को बदल रहे हैं, ये सारी चीज़ें, खाना पीना सोना उठना ये सारी चीज़ें रोज़ाना कर रहे हैं। इसके लिए कोई जंगल में तो नहीं जा रहे, पहाड़ों में तो नहीं जा रहे, ये घर बैठे सारे काम हो रहे हैं, आपके अंदर ही अंदर सारे काम आप करते जा रहे हैं, उस पर दुआएं पढ़ते जा रहे हैं, सुन्नत शरीयत के मुताबिक अमल करते जा रहे हैं, कुरान पाक का एक रुकू पढ़ते जाएँ और अमल करते चले जाएँ, सारे 1.5-2 साल में पूरे कुरान पर अमल हो जाएगा, शरीयत पर भी अमल हो जाएगा। एक किताब है उस्वाए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डॉक्टर अब्दुल हई साहब की, उसका भी मुताला कर लिया करें और उसको पढ़ के अपने अंदर सुन्नतों को लेकर आएँ, बच्चों को भी पढ़ाएँ सुनाएँ, उससे भी बड़ा फ़ायदा होगा आपको भी, बच्चों को भी, और जो लोग भी सुनेंगे उसको फ़ायदा होगा। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए।